दिल्ली में हुई भारी बारिश के बाद शहर के कई इलाकों में जल भराव की स्थिति बन गई है। जखीरा और इंद्रलोक जैसे क्षेत्रों में सड़कों पर पानी भर गया है, जिससे यातायात प्रभावित हुआ। इसी दौरान एक गाड़ी पानी में फंस गई, जिसके अंदर कुछ युवक मौजूद थे। आसपास के लोग और राहगीरों की मदद से युवक को सुरक्षित बाहर निकाला गया। जल भराव के चलते आमजन को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। नगर निगम और जल बोर्ड की टीम स्थिति पर नजर बनाए हुए है, लेकिन लगातार बारिश से राहत मिलती नहीं दिख रही है। स्थिति अब भी चिंताजनक बनी हुई है।